नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग कुछ डीसी और एसी कनेक्टर के बारे में बात करेंगे। तो आप देख पा रहे हैं कुछ कनेक्टर मेरे सामने रखा हुआ है। सबसे पहले ये कनेक्टर को हम लोग देखते हैं। किसी को वायर को जोड़ने के लिए यहाँ कहीं पे अलग अलग दो चीज़ को आपस में पॉइंट करने के लिए हम लोग ये कनेक्टर यूज़ करते हैं। ज़्यादातर एलईडी में या दूसरा कोई प्रोजेक्ट में ये बहुत ही आसानी से आपका खुल जाता है और बंद होता है। तो यहाँ पे नेगेटिव, पॉजिटिव, रेड और ब्लैक मार्क किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं बहुत आसानी से ये हम लोगों का काम में आ जाता है। ये है एक कनेक्टर। दूसरा है ये कनेक्टर। ये कनेक्टर मुझे बहुत ही पसंद है क्योंकि ये हम लोग नंबर ऑफ़ टाइम्स यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा वोल्ट एम्पेयर भी इसमें दे सकते हैं क्योंकि ये थोड़ा हार्डी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दो स्क्रू लगा हुआ है। यहाँ पे हम लोग को वायर को कनेक्ट करना पड़ता है। यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस साइन दिया हुआ है, इसलिए हम लोगों को कोई कनेक्शन करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आता। यहाँ पे प्लस देंगे, यहाँ पे माइनस देंगे। स्क्रू को आप खोलिए और ये स्क्रू एकदम खुल के बाहर भी नहीं आ जाता कि नीचे गिर गया, खो गया तो ये बेकार हो जाएगा। नहीं, ये आप जितना भी घुमाइए स्क्रू बाहर कभी नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप आराम से इसको कनेक्ट कर लीजिए कोई भी वायर को और इसको लॉक कर दीजिए। स्क्रू को टाइट दीजिए। तो आसानी से ये निकलेगा नहीं। आप देख सकते हैं ये दो वेरिएंट में आता है। ये तो फीमेल है और एक आता है ये मेल कनेक्टर। तो देख रहे हैं आसानी से हम लोग कोई भी प्रोजेक्ट में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इजीली ऑपरेट होता है और काम हो जाने के बाद आप स्क्रू को निकाल के फिर रख दीजिए, फिर दूसरा काम में लगाइए। ऐसा नहीं है कि आपको टेप करना है फिर एक बार में एक ही यूज़ किया तो बस। ये नंबर ऑफ़ टाइम्स आप खोल के यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया, ये मेरा पसंदीदा कनेक्टर है। ये हम बहुत प्रोजेक्ट में यूज़ करते हैं। अब तीसरा जो कनेक्टर है ये कनेक्टर आप देख रहे हैं। ये दोनों तरफ से वायर को आपको जोड़ना है। यहाँ पे आप इसको ट्रिम करके यहाँ पे लगा दीजिए और ये लॉक हो जाएगा। और यहाँ से दूसरी तरफ से इसको यहाँ से लगा दीजिए। बस देखिए ये इजीली ऑपरेट होगा। ये कनेक्शन हो गया। काम होने के बाद इसको भी आप खोल सकते हैं। तो ये भी टेम्पोररी, आप इसमें एसी भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन ज़्यादा एम्पेयर का कोई चीज़ यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये उतना हार्ड गर्मी को सहन नहीं कर पाएगा। ये शायद पिघल जाएगा। ठीक है, तो जैसे आप कोई छोटा मोटा एलईडी बल्ब जला रहे हो या छोटा मोटा कोई काम कर रहे हैं तो इसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तीसरा ये कनेक्टर हो गया। अभी हम लोग एक मेरा जुगाड़ वाला कनेक्टर हम आपको दिखाते हैं। जैसे
जो 2 पिन प्लग होता है, इसको हम बहुत प्रोजेक्ट में यूज़ करते हैं। देखिए हम डीसी में यूज़ करते तो इसलिए इसको प्लस माइनस करके रखे हैं साइन देके, क्योंकि गलती से भी ये उल्टा ना लग जाए। तो ये देखिए यहाँ पे प्लस लगा हुआ है, यहाँ पे प्लस लगा हुआ है, तो इसको भी हम कनेक्टर के थ्रू यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या होता है कि आप डीसी एसी जो भी हो थोड़ा हेवी लोड डाल सकते हैं। तो मैंने ऐसे बना के रखे हैं कुछ, जैसे देखिए यहाँ पे ये कनेक्टर, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे जैसे नॉर्मल वायर के साथ यहाँ पे 2 वायर रख दिए, यहाँ पे एक फीमेल कनेक्टर के साथ, यहाँ पे फीमेल, जो कुछ प्रोजेक्ट में लगता है उसमें हम इसको यूज़ करते हैं अपने हिसाब से। ये भी बढ़िया काम करता है। इजीली आप लॉक किए, इसको खोल दिया, बस हो गया। हम और एक चीज़ को दिखाते हैं। मेरे पास देखिए ये एलिगेटर क्लिप के थ्रू भी हम थोड़ा बना के रखते हैं कि कोई प्रोजेक्ट में बैटरी चार्ज करने के लिए हो या कुछ। ये हम 0.75 mm वायर के साथ बना के रखे हैं। आप देख सकते हैं, ये आप लोग भी बना के रख सकते हैं, क्योंकि कभी भी कोई प्रोजेक्ट में ज़रूरत हुआ तो अचानक से आपको काम में आ जाएगा। और एक देखिए, जैसे कोई छोटा डीसी वोल्ट का काम कर रहे हैं, देखिए कोई छोटा डीसी वोल्टेज से कोई प्रोजेक्ट का काम कर रहे हैं, तो इसको भी हम छोटा पतला वायर के साथ बना के रखे हैं। ये भी आप कनेक्टर के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। और एक जैसे देखिए यहाँ पे एलिगेटर क्लिप और यहाँ पे फीमेल मेल ये कनेक्टर, इसको वायर के साथ जोड़ के रखे हैं। तो कभी भी कोई प्रोजेक्ट में अचानक से ज़रूरत पड़ता है तो फिर बनाओ लगाओ, ये थोड़ा इरिटेटिंग वाला काम होता है। इसलिए हम थोड़ा बहुत ये अलग अलग कनेक्टर बना के रखते हैं कि यूज़ आने पे हम तुरंत इसको यूज़ कर लें, बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ता। तो आप भी ऐसे बना के रख सकते हैं आपके ज़रूरत के हिसाब से। आप जिस तरह आप अपना प्रोजेक्ट में काम करते हैं उस हिसाब से। तो दोस्तों, आप थोड़ा बहुत सीख गए हैं और देख भी लिए हैं ये कनेक्टर का कैसे यूज़ करते हैं। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छे लगने से लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि आगे हम और अच्छा वीडियो लाएंगे आप लोगों के लिए, तो आप लोगों के पास नोटिफिकेशन टाइम पे पहुंच जाएगा। तो नमस्कार, जय हिंद।